ये है जायफल और काली मिर्च का पाउडर। ये हमने अदरक का पेस्ट बना के रखा हुआ है और हमारे पास एक शहद की बोतल है। 1 चम्मच जायफल और काली मिर्च का पाउडर, इसमें अदरक भी आप आधे चम्मच मिला लीजिए और 1 चम्मच शहद मिला लीजिए। ये तीनों को मिला के रात में सोने के पहले पी लेने से पुरानी खांसी, सर्दी, जुकाम सब ठीक हो जाता है। यह है जीरा पाउडर, इसको हमने बिना भुने पीस लिया है, इससे इसमें उसकी तेज़ी बनी रहती है। और इसको काले नमक के साथ हमको रात में खाना खाने के बाद 1 चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच काला नमक मिला के खा लेना है और ऊपर से पानी पी लेना है। इससे हमको एसिडिटी की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। यह है जीरा पाउडर, इसको हमने बिना भुने पीस लिया है, इससे इसमें इसकी तेज़ी बनी रहती है। और इसको काले नमक के साथ हमको रात में खाना खाने के बाद 1 चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच काला नमक मिला के खा लेना है और ऊपर से पानी पी लेना है। इससे हमको एसिडिटी की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। काली मिर्च और हल्दी का पाउडर, इसको रात को सोने से पहले 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच डाल के पी लेना है। इससे आपकी खर्राटे की समस्या दूर हो जाएगी। इसे हर रोज़ रात में सोने के पहले पीना है।